फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर चरण सिंह। आज हम स्टूडियो में बात करेंगे जो नी जॉइंट से होता है हमारा, जो उसमें कार्पेट से आवाज़ होती है, जो पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ होती है, उसके बारे में स्टूडियो में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, आगे बढ़ने से पहले अगर आप अपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें। हम बात करते हैं जो कार्पेट से आवाज़ आती है हमारे, जो पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ आती है हमारे घुटने में, जो नी जॉइंट से उसमें जो आवाज़ आती है, जो मूवमेंट करने में जो आवाज़ आती है, उसके बारे में स्टूडियो में बात करेंगे। तो ये जो इसके जो मोस्टली 3 रीजन्स होते हैं, जो 3 रीजन होते हैं जिसकी वजह से ये होता है। नंबर 1 होता है कि जैसे कि हमें ऑस्टियोआर्थराइटिस है और कार्टिलेज ब्लड रिडक्शन है, जो बोन टू बोन टच होती है उससे ग्राइंडिंग आवाज़ आती है। जो गैपिंग जो वो कम होने की वजह से जो बोन आपस में टकराती है उसकी वजह से ये आवाज़ हो सकती है। फिर दूसरा होता है कि जो पटेला फीवर सिंड्रोम होता है, जिसकी वजह से जो हमारी जो पटेला है ये इसमें रबड़ जो अंदर की तरफ जो रगड़ की आवाज़ होती है, जिसकी वजह से ये पेनफुल भी हो सकती है और पेन फ्री भी हो सकती है। तो तीसरा होता है कि हमारे जो लिगामेंट होते हैं जॉइंट्स के आसपास, जो लिगामेंट होता है वो लूज होने की वजह से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसमें जब पॉपिंग साउंड्स की आवाज़ होती है तो ये नॉर्मल हो सकती है या फिर पेन फ्री भी हो सकती है। जो पेन फ्री है तो वो नॉर्मल है। इसमें जो नी है उसकी जो इसमें कार्पेटस आवाज़ आ रही है, जो क्रैकिंग है, ग्राइंडिंग आवाज़ है, तो इसके लिए हम सबसे पहले इस तरीके से इसको राइट टर्न करेंगे हल्का 30 डिग्री, और इसके बाद इसको इस तरीके से उठाएंगे। तो इसको उठाने का तो ये वी शेप की जो मसल्स होती है, वी ओ मसल होती है हमारी, तो उसको टाइट करेंगे इस तरीके से और उसको रोकेंगे, होल्ड करेंगे इस तरीके से, इस तरीके से। उसके बाद इसकी रेसिस्टेंस स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज करनी है थेराबैंड की वजह से। इस तरीके से हम थेराबैंड ले लेंगे, इस तरीके से बांध लेंगे पैर में। उसके बाद दूसरे पैर में इसको बांध लेंगे। तो ये स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज है इसकी, इस तरीके से। तो इस तरीके से लेट के हल्का सा टर्न करके इस तरीके से इसको, और इस तरीके से हल्का सा टर्न कर लेंगे अपने आप को इस तरीके से। इस तरीके से इसके 10 से 12 रिपीटेशन करने हैं। तो इसके बाद सीधे लेट जाएंगे, क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज करेंगे इस तरीके से रेस्टेड बैंड के द्वारा। इस तरीके से उसको स्ट्रेट उठाएंगे, एसएलआर इस तरीके से, इस तरीके से। तो ये क्वाड्रिसेप्स की मसल्स की स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज है इस तरीके से। उसके बाद साइड लेंगे लेट के इस तरीके से। की एब्डोमिनल एक्सरसाइज इस तरीके से, लेट के सीधा, फिर बाहर की तरफ इस तरीके से। ये थेराबैंड तरीके से लेट जाएंगे। जो नी में रिडक्शन होता है उसके लिए क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज इस तरीके से, तकिया लेंगे पिलो या टॉवल की मदद से, इस तरीके से इसको नीचे लगा लेंगे, उसको दबाएंगे, प्रेस करेंगे इस तरीके से, रिलैक्स। ये क्वाड्रिसेप्स की स्ट्रेंथिंग एक्सरसाइज है। उसके बाद जो हमारी जो काफ मसल्स है इसकी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करेंगे इस तरीके से, बेल्ट की मदद से। ये यहाँ पंजे पे फिट करना है इस तरीके से और स्ट्रेच करना है इस तरीके से। 10 सेकेंड होल्ड, रिलैक्स, फिर रिलैक्स, फिर रिलैक्स। इसके बाद सीधे लेट जाएंगे और हम हैमस्ट्रिंग और काफ की दोनों की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करेंगे इस तरीके से। इसको लगा लेंगे और लेट जाएंगे इस तरीके से, और इसको एसएलआर करेंगे लेग को इस तरीके से, और इसको स्ट्रेच करेंगे अपनी तरफ। तो ये हैमस्ट्रिंग प्लस काफ मसल्स की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है इस तरीके से। रिलैक्स।
सो फ्रेंड्स, ये जो पटेला फीमरल टेंडराइटिस, जो पटेला फीमरल सिंड्रोम था, जो उसके लिए ये सिंपल एक्सरसाइज है जिसको हम करके ये ठीक कर सकते हैं इसको। तो अगर किसी को ये पटेला जो फीमरल टेंडराइटिस जो पेन है, पटेला सिंड्रोम जो पेन है, जो उसको ठीक कर सकते हैं एक्सरसाइज से। तो फ्रेंड्स, जो ये एक्सरसाइज थी हमारी, जो पटेला फीमरल सिंड्रोम जो था, पटेला फीमरल सिंड्रोम जो पेन है, जो पटेला के ग्लाइडिंग जो मूवमेंट्स जो पेन है, जो पेनफुल था, उसको ये सिंपल एक्सरसाइज थी, जो क्वाड्रिसेप्स की एक्सरसाइज और हैमस्ट्रिंग की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करके जो ये इसको हम ठीक कर सकते हैं। तो अगर किसी को ये पटेला में पेन है तो ये आप इसको जो एक्सरसाइज को करें और हमें बताएं कमेंट्स करके कि ये वीडियो कैसी लगी, और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर 1-to-1 कंसल्टेशन लेना है तो आपको ये नीचे नंबर दिया हुआ है, इससे आप कंसल्ट कर सकते हैं। थैंक यू। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक एंड शेयर करें, कमेंट्स करें, और अगर आपने अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, वीडियो को पूरा देखें। थैंक यू।